दोस्तों, स्वागत आपका अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कौन सी एक गलती दिल्ली पुलिस HCM के अंदर आपका फाइनल सिलेक्शन रोक सकती है। अगर आपके मार्क्स 80 प्लस भी आए हुए हैं तो भी आप सिक्योर जोन के अंदर नहीं हो। ये मार्क्स जो है ना आपके, ये धरे के धरे रह जाएंगे। वो कैसे रहेंगे वो हम इस वीडियो के अंदर डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। अगर आपकी टाइपिंग स्पीड फ़िलहाल 50 के आसपास भी आ रखी है फिर भी आप सिक्योर जोन के अंदर नहीं हो। और साथ ही में हम डिस्कस करेंगे कैसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं अपनी टाइपिंग स्पीड को एक्यूरेसी के साथ, क्योंकि यहाँ पर जो सारा खेल है वो स्पीड प्लस एक्यूरेसी का रहने वाला है। ठीक है, तो इन सारी बातों पर इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं हमारे 2 बैचेस चले हुए हैं। दिल्ली पुलिस AWTPO का CPT और डिक्टेशन का पेड बैच, और दिल्ली पुलिस HCM का CPT और टाइपिंग का पेड बैच। क्या क्या इसके अंदर मिलेगा? दोनों के अंदर जो CPT के वीडियोस हैं वो कंबाइन है MS वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट। MS वर्ड हमारा कंप्लीट होने को है, मंडे से हम स्टार्ट करेंगे एक्सेल। ठीक है, और ये सारे वीडियो कहाँ पर देखने को मिलेंगे? ये आपको टेलीग्राम ग्रुप के अंदर देखने को मिलेंगे। एप्लीकेशन पर हम नहीं डाल रहे हैं। ठीक है, जैसे मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। बैच की जो फीस है वो है 549 रुपीज़। ये सारे आपके रिकॉर्डेड वीडियोस हैं। जैसे ही आप पेमेंट कर देते हो हम आपको क्या भेजेंगे? लिंक भेजेंगे। लिंक के द्वारा आपको ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है और PC के अंदर जो भी वीडियोज़ हमने प्रोवाइड करवा रखी हैं वो सेव कर लेनी है फोल्डर वाइज। जैसे हमारी MS वर्ड की फ़िलहाल चली हुई हैं क्लासेस, एक वीडियो फ़िलहाल अभी बाकी है कंप्लीट होने के लिए। ठीक है, एक वीडियो जैसे ही डल जाएगा MS वर्ड आपको कंप्लीट हो जाएगा और मंडे से हम स्टार्ट करेंगे एक्सेल। तो आपको एक फ़ोल्डर बनाना है MS वर्ड का, एक्सेल का और पावर पॉइंट का। उसके अंदर ये सारे जो वीडियोज़ हैं वो सेव कर लेने हैं। अगर इंटरेस्टेड हैं तो आप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं 9728275755। जैसे हमारी क्लासेस कंप्लीट हो जाएंगी फिर हमारे CPT के प्रैक्टिस सेट स्टार्ट हो जाएंगे। और हमारा टारगेट है कि फरवरी के अंदर जो बेसिक्स हैं MS वर्ड के, एक्सेल के और पावर पॉइंट की, ये कंप्लीट करवा दी जाएं। उसके बाद आपकी डिक्टेशन चलेगी और CPT के प्रैक्टिस सेट चलेंगे। एग्ज़ाम से 1 महीना पहले आपको हम रेडी कर देंगे। ऐसे ही HCM के अंदर है, यही वीडियोस आपको HCM के अंदर देखने को मिलेंगी। CPT के प्रैक्टिस सेट रहेंगे, टाइपिंग के पैराग्राफ्स आपको साथ साथ हम प्रोवाइड करवाएंगे। सब प्लस में यहाँ पर गाइडेंस भी मैं आपको दूंगा। ठीक है, और हर एक पैराग्राफ अप्रोक्स 2200 की स्ट्रोक्स का होता है, लगभग 20 के आसपास हमने पैराग्राफ प्रोवाइड करवा दिए हैं। वीकली जो टाइपिंग के पैराग्राफ वो हम प्रोवाइड करवाते हैं। HCM के बैच की फ़ीस रहेगी 449 रुपीज़। इंटरेस्टेड हैं तो संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कौन सी गलती अब आपको नहीं करनी है? ठीक है, तो वो सबसे बड़ी गलती है ये टाइपिंग टेस्ट। अगर आपके मार्क्स 80 प्लस भी आए हुए हैं, टाइपिंग टेस्ट को आपने क्वालिफाई नहीं किया, तो ये जो मार्क्स हैं वो धरे के धरे रह जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं रहेगा और HCM बनने का जो आपका सपना है वो टूट जाएगा। ठीक है, आप सभी को पता है इंग्लिश के अंदर जो टाइपिंग की स्पीड यहाँ पर मांगी गई है वो 30 WPM है। हिंदी की बात करें तो ये है 25 WPM। एक्यूरेसी बार बार पूछते रहते हैं कैंडिडेट्स कि सर कुछ परसेंट जो एरर्स हैं वो तो माफ़ होंगे। उनका कहना ये है कि 95% एक्यूरेसी चल जाएगी, तो बिल्कुल नहीं चलेगी। 30 WPM और 25 WPM 100% एक्यूरेसी के साथ आपको यहाँ टाइपिंग करनी है। एक भी गलती कर दी ना तो आपकी यहाँ पर इंग्लिश के अंदर 29 WPM हो जाएगी और हिंदी के अंदर 24 WPM हो जाएगी, और ऐसा करने से आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनकी 45 प्लस तक की स्पीड भी आ रही है, लेकिन एरर्स जो है ना वो 20 21 तक कर रहे हैं। तो आप इसको घटा लो, 45 में से 20 भी घटाएंगे तो कितना बचेगा? 25। तो ये एक्यूरेसी आपकी टाइपिंग की जो स्पीड है उसे क्या कर देगी? बिल्कुल ही जीरो कर देगी। 25 WPM का मतलब ये है कि आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे 45 तक की भी स्पीड लगाने के बाद भी। ठीक है, तो एक्यूरेसी पर वर्क आपको करना है। पैराग्राफ कैसा रहेगा? तो 2000 की स्ट्रोक्स का पैराग्राफ रहेगा और एक वर्ड 1 वर्ड बराबर है 5 की स्ट्रोक्स।
कहने का मतलब ये है कि 400 वर्ड्स, इसको जब हम 5 से डिवाइड करते हैं तो कितना आता है 400 वर्ड्स। तो एक पैराग्राफ के अंदर आपको 400 वर्ड्स यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। एक्यूरेसी कैसे रहेगी, काफ़ी बार मैं आपको बताता रहता हूँ, बार बार आप पूछते रहते हो। 1 वर्ड अगर आपने एरर कर दिया तो इसका मतलब ये है कि -1 WPM। बैक स्पेस बार बार पूछते रहते हो तो यहाँ पर लिमिटेड बैक स्पेस रहेगा। जैसे आपने स्पेस प्रेस कर दिया फिर आप कुछ भी यहाँ पर काट छाट नहीं कर सकते हो। ठीक है, टाइपिंग ट्यूटर इसके लिए मैं आपको बता दूं जिस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। या तो आप TQ डाउनलोड कर सकते हो, TQ टाइपिंग सॉफ्टवेयर, या आप कर सकते हो सोनी टाइपिंग ट्यूटर। वैसे तो सोनी टाइपिंग ट्यूटर के ये पेड सॉफ्टवेयर है, लेकिन आपको इसका क्रैक्ड वर्जन डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, यूट्यूब पर वीडियो देखकर इसका क्रैक्ड वर्जन आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आप इसके अंदर सोनी टाइपिंग ट्यूटर को इंस्टॉल करके एंट्री मारोगे तो आपको इंग्लिश टाइपिंग करनी है तो इंग्लिश के अंदर आप कर सकते हो, हिंदी के अंदर करनी है तो हिंदी के अंदर कर सकते हो। टाइपिंग स्टार्ट करने से पहले कुछ आपको सेटिंग्स करनी रहती हैं। उसके अंदर 3 सेटिंग्स आपकी रहती हैं। एक तो रहता है बैक स्पेस ऑन का, एक रहेगा लिमिटेड बैक स्पेस का, एक रहेगा डीएक्टिवेट बैक स्पेस का। ठीक है, तो आपको लिमिटेड बैक स्पेस के ऊपर यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे और उसके बाद टाइपिंग करोगे तो आपका बैक स्पेस आफ्टर स्पेस प्रेस करने के बाद यहाँ पर एक्टिव नहीं रहेगा, कुछ काट छाट यहाँ पर आप नहीं कर सकते हो। ठीक है, और हिंदी के अंदर जो फॉन्ट यहाँ पर रहता है कृति देव रहता है। ठीक है, तो इस पर आपको यहाँ पर प्रैक्टिस करनी है। तो ये सारा बेसिक मैंने आपको बता दिया। काफ़ी ज़्यादा बच्चे स्पीड तो लेकर आ रहे हैं लेकिन उनकी एक्यूरेसी नहीं बन पा रही है। एक्यूरेसी कैसे बनेगी वो टिप्स मैं यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो एक एक करके सारी टिप्स मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले आपके पास कीबोर्ड्स जो है वो 2 होने चाहिए। ठीक है, इससे ज़्यादा भी आप अरेंज कर सकते हो, जैसे दोस्तों से मांग सकते हो। अगर आपके पास एक कीबोर्ड है तो दोस्तों के पास आप मांग कर अरेंज कर सकते हो। आपस में आप म्यूचुअल जो ट्रांसफ़र होता है वैसे कर सकते हो। उसको अपना कीबोर्ड दे दो, उसके पास से और उसके पास से उसका कीबोर्ड ले लो। ठीक है, तो 2 कीबोर्ड कम से कम आपके पास यहाँ पर होने चाहिए। अगर आप सेंटर पर आपने कोई कोचिंग सेंटर ज्वाइन नहीं कर रखा है तो कम से कम आपके पास 2 कीबोर्ड यहाँ पर होना चाहिए। एक तो आपके पास हार्ड कीबोर्ड होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम के अंदर कुछ पता नहीं रहता किस प्रकार का कीबोर्ड आपको देखने को मिल जाए। तो हार्ड कीबोर्ड पर भी आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए और सॉफ्ट कीबोर्ड पर भी आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। हार्ड के अंदर आप ले सकते हो QHMPL, घटिया से घटिया कीबोर्ड है ये, 250-300 के आसपास आ जाता है, तो इसे आप बाई कर सकते हैं। सॉफ्ट के अंदर आप ले सकते हो डेल का, HP का या जो भी, लेकिन वो एक आता है जिसके अंदर वो खड़े हुए रहते हैं ना ऊपर की साइड के अंदर, क्या नाम है उसका, TVS का कीबोर्ड। इसके अंदर जो कीज़ रहती हैं वो खड़ी रहती हैं, तो ये कीबोर्ड आपको बिल्कुल भी परचेज़ नहीं करना है। पहले क्या होता था, रेलवेज़ के अंदर TVS कीबोर्ड पर टाइपिंग करवाई जाती थी, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको या तो ये सॉफ्ट कीबोर्ड देखने को मिलेंगे डेल या HP के, या इस प्रकार का QHMPL का हार्ड से हार्ड, बेकार से बेकार रद्दी कीबोर्ड आपको देखने को मिलेगा। तो दोनों कीबोर्ड पर आपको प्रैक्टिस यहाँ पर करनी है और हर एक कंडीशन के लिए आपको यहाँ पर रेडी रहना है। कैसी भी कंडीशन आपको वहाँ पर मिल सकती है। ठीक है, तो ये थी हमारी टिप नंबर 1। सेकंड जो हमारी टिप यहाँ पर रहेगी वो ये रहेगी बैक स्पेस। काफ़ी ज़्यादा बच्चों को बैक स्पेस की गंदी आदत है बार बार में काट काट कर लिखने की। ठीक है, तो आपको रिमूव कर देना है बैक स्पेस। अगर आपके पास 2 कीबोर्ड हैं तो दोनों कीबोर्ड से बैक स्पेस को आपको हटा देना है। ठीक है, विदाउट बैक स्पेस ही आपको घर पर भी प्रैक्टिस करनी है। और आप जब सोनी टाइपिंग ट्यूटर के अंदर प्रैक्टिस करोगे तो वहाँ पर आपको लिमिटेड बैक स्पेस वाला ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा, तो उसी पर आपको प्रैक्टिस करनी है। ये नहीं करना है कि बार बार आप काट काट के अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। ठीक है, कैसे क्या चीज़ें करनी है। अब आपको नेक्स्ट 20 डेज बैक स्पेस के बिना टाइपिंग करनी है। या एग्ज़ाम के, जैसे आपका मान लो एग्ज़ाम होगा अप्रैल लास्ट या मई ही लगा लो, मई तक चला जाए। ठीक है,
तो कम से कम पूरा अप्रैल विदाउट बैक स्पेस आपको प्रैक्टिस करनी है। अब से ही आप लग जाओ, बैक स्पेस का यूज करना ही बंद कर दो। इसका यूज हम तब करेंगे जब हम टाइपिंग वाले महीने के अंदर एंटर कर जाएंगे, ठीक है। उस टाइम तक काफ़ी अच्छे आपके रिजल्ट हो जाएंगे, एक्यूरेसी पर भी आपका काम हो जाएगा और स्पीड पर भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये गंदी आदत को छोड़ दो। स्टार्टिंग के अंदर डिमोटिवेशन होगा, एक्यूरेसी नहीं आएगी, स्पीड भी नहीं बन पाएगी, तो डिमोटिवेशन मिलेगा, लेकिन घर पे हमें कोई अवार्ड मिलने वाला नहीं है। ये बात आपको सोचकर तैयारी करनी है, ठीक है। बेशक से एक्यूरेसी ख़राब हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके जो रिजल्ट हैं वो दी बेस्ट रहेंगे आपकी टाइपिंग को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है। नेक्स्ट है टाइम, कितने टाइम तक हमें प्रैक्टिस करनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको दिल्ली पुलिस HCM ही बनना है तो डेडिकेशन के साथ अपनी टाइपिंग पर लग जाओ, क्योंकि यहाँ पर टाइपिंग का खेल थोड़ा अलग रहने वाला है। मैक्सिमम स्टूडेंट्स टाइपिंग को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, तो अच्छे से अच्छी अपनी प्रैक्टिस करो, सुबह शाम 2-2 घंटे। तो टोटल यहाँ पर हो गए 4 घंटे आपको सुबह शाम प्रैक्टिस करनी है। लगातार बिल्कुल भी टाइपिंग आपको नहीं करनी है। जैसे आपने कोई 2 पैसेजेस लगा लिए, जब आपको ये फील हो कि उंगलियों के अंदर फ़िलहाल क्या हो रहा है, उंगलियां फ़िलहाल थक चुकी हैं, अब एक्यूरेसी और स्पीड ढंग से आ नहीं पा रही है, तो आपको 10 मिनट्स का रेस्ट बीच में दे देना है, ठीक है। तो रेस्ट काफ़ी ज़रूरी है, लगातार आपको टाइपिंग नहीं करनी है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा टाइपिंग का काम, टाइम का काम, कितने टाइम तक हमें टाइपिंग करनी है। नेक्स्ट है टाइपिंग किस पर करें, प्रैक्टिस किस पर करें। तो आपको पेपर टाइपिंग करनी है। जो भी पैराग्राफ्स आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं या आपके पास हैं अगर, तो आपको उन सभी की हार्ड कॉपी निकाल कर उन्हीं पर प्रैक्टिस करनी है। स्क्रीन से देखकर टाइपिंग नहीं करनी है बिल्कुल भी, ठीक है। स्क्रीन वालों का तो यहाँ पर दूर दूर तक भी कोई वास्ता नहीं रहेगा। जो स्क्रीन पर टाइपिंग सीख कर जाएगा और ये सोचेगा कि मैं वहाँ पर जाकर पास हो जाऊँगा, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। गच्चा खा जाओगे वहाँ पर, बिल्कुल भी पास नहीं कर पाओगे। लिख के ले लो आज ही। नेक्स्ट, अगर आपने कोई सेंटर ज्वाइन नहीं कर रखा है तो आप घर पर क्या कर सकते हो, अगर आपके पास कोई स्पीकर है तो उसके अंदर टाइपिंग साउंड का यूज कर सकते हो, ठीक है। टाइपिंग साउंड आपको या तो यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगी, वहाँ से वीडियो को डाउनलोड कर लेना, या गूगल पर आप सर्च मारकर MP3 वर्जन के अंदर साउंड को डाउनलोड कर सकते हो। इससे क्या होगा, हेजिटेशन भी कम करना बहुत ही ज़रूरी है। क्यों, घर से तो हम अच्छी प्रैक्टिस करके चले जाते हैं, लेकिन जब वहाँ पर कीबोर्ड्स की आवाज़ सुनती हैं तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे डिमोटिवेट हो जाते हैं। डिमोटिवेट होने के कारण उनके हाथ पैर फूल जाते हैं और गलतियों पे गलतियाँ करते चले जाते हैं, जिससे कारण डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। तो आपको घर पर अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो, टाइपिंग सेंटर आपने ज्वाइन नहीं कर रखा है, तो आपको टाइपिंग साउंड का यूज़ करके ही टाइपिंग अपनी करनी है, जिससे आपका हेजिटेशन कम होगा। और हमेशा यही कोशिश करनी है कि हर पैराग्राफ के अंदर एक्यूरेसी इंप्रूव करने की कोशिश हम करें, ठीक है। ये नहीं है आंख मीच कर पैराग्राफ पे पैराग्राफ लगाए जा रहे हो लेकिन कोई इंप्रूवमेंट नहीं करने की कोशिश कर रहे हो। तो खुद से ही आपको कंपटीशन करना है। मान लो अभी आपकी 30 WPM की है, एक्यूरेसी आपकी आ रही है 90 अप्रॉक्स लगा लो, तो अगले एक पैराग्राफ आपने लगा लिया, उसके अंदर आपकी ये स्पीड आई, तो नेक्स्ट पैराग्राफ जो अब भी आप लगाओ, तो आपको ये पूरा टास्क अपने आपसे रखना है कि नेक्स्ट के अंदर बेशक से मेरी टाइपिंग स्पीड जो है वो कम हो जाए, 29 WPM हो जाए, लेकिन एक्यूरेसी 92, 93, 94 ऐसे मुझे लेकर आनी है, ठीक है। तो कंपटीशन करना है आपको अपने खुद से, किसी के साथ कोई भी कंपटीशन नहीं करना है, ठीक। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं पॉइंट नंबर 6। जब भी आपको टाइपिंग करनी है तो पूरा फोकस कहाँ पर रखना है, पेपर पर रखना है, हार्ड कॉपी पर रखना है। ये नहीं करना है कि पहले अपना कीबोर्ड की तरफ देख रहे हो, फिर पेपर की तरफ देख रहे हो, फिर स्क्रीन पर देख रहे हो। तो ऐसा करोगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा और इससे आपकी एक्यूरेसी पर भी काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ेगा। तो पूरा फोकस रखो अपने पेपर पर, बिल्कुल भी आपको स्क्रीन पर नहीं देखना है। 1-2 बार देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोशिश यही करो कि पूरा पैराग्राफ पेपर से देखकर ही मैं टाइप करूँ। स्क्रीन पर देखने की मुझे बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं पड़े, ठीक है। तो पूरा फोकस आपको रखना है अपनी टाइपिंग पर। स्टार्टिंग जब भी करो पैराग्राफ की तो स्लो स्टार्ट करनी है। जैसे ये फोकस लिखा गया है तो कैसे इसको टाइप करोगे, पेपर के अंदर आप देख रहे हो FOCUS, फिर स्पेस,
PAPER। तो ऐसे स्लो स्लो आपको टाइप करनी है। इससे क्या होगा, धीरे धीरे आपकी क्या होगी, हैबिट बन जाएगी और एक्यूरेसी जो है वो ऑटोमेटिक इम्प्रूव होना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये सारे काम अगर आप वर्क करोगे ना तो इनका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट की बात करें, स्पेस यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर लिख देते हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट वन पॉइंट, पैराग्राफ। टाइपिंग के जो पैराग्राफ आपको रखने हैं, 2 टाइप के रखने हैं, एक हार्ड और एक इजी। दोनों पैराग्राफ पर आपको टाइपिंग करनी है। जैसे आपने 2 इजी पैराग्राफ कर लिए, फिर एक हार्ड कर लिया बीच में। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको अल्टरनेट पैराग्राफ्स करने हैं। इजी भी नहीं करने हैं और हार्ड भी नहीं करने हैं। हार्ड पैराग्राफ इसीलिए यहाँ पर मैं प्रीफर कर रहा हूँ क्योंकि हार्ड पैराग्राफ से और अच्छी प्रैक्टिस आपकी हो जाती है। लेकिन एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर पैराग्राफ्स हार्ड नहीं मिलते हैं, इजी ही मिलते हैं। ठीक है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। हार्ड पैराग्राफ का मतलब ये है कि उस पैराग्राफ के अंदर न्यूमेरिक की, सिंबल्स वगैरह का ज़्यादा यूज़ देखने को मिलता है। ठीक है, और कैप्स लॉक वगैरह का। तो इस प्रकार के जो पैराग्राफ होते हैं वो आपके हार्ड पैराग्राफ की कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो आपको जो प्रैक्टिस करनी है वो दोनों पैराग्राफ पर करनी है। अल्टरनेट, 2 इजी लगा लिए, एक हार्ड लगा लिया, 2 इजी लगा लिए, फिर एक हार्ड लगा लिया। ठीक है, तो इस प्रकार से अगर आप करोगे, अब आने वाले दिनों के अंदर अब आपके पास तो और सुनहरा मौका हो गया है। फिजिकल आपके थोड़े से लेट हो गए हैं तो टाइपिंग के अंदर भी आपको और ज़्यादा टाइम अब मिल गया है। अब भी आप टाइपिंग को क्वालिफाई नहीं कर पाए तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी दिल्ली पुलिस SCM की या AWTPO की बार बार नहीं मिलने वाली है। ठीक है, तो इसे गोल्डन चांस समझकर ही अपनी प्रैक्टिस करना है कि मुझे अब की बार दिल्ली पुलिस SCM या AWTPO के अंदर सिलेक्शन लेना है तो लेना है। सब कुछ छोड़ दो, अब आपको करनी है केवल टाइपिंग एंड टाइपिंग। और साथ ही में आपका फिजिकल भी आया हुआ है। सुबह शाम अपना फिजिकल करो, जैसे मॉर्निंग के अंदर फिजिकल करने गए, ठीक है, फिजिकल वगैरह की प्रैक्टिस की, आते ही अपना थोड़ा बहुत ब्रेकफास्ट किया और फिर अपना टाइपिंग पर बैठ गए। कुछ बच्चों के सीजल वगैरह के भी एग्ज़ाम है तो उनकी भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनकी प्रिपरेशन करते रहो। प्लान A, प्लान B, प्लान C सभी अपनी लाइफ के अंदर होने चाहिए। मान लो HCM के अंदर सिलेक्शन ना हो तो उसके बाद हमारे पास प्लान B भी होना चाहिए। हाँ, मैंने कोई और एग्ज़ाम भी दे रखा है। ठीक है, तो एक ही एग्जाम पर भी आपको बैठकर नहीं रहना है और प्रैक्टिस भी आपको करनी है। अब वो बच्चे जिन्होंने सीजल वीजल नहीं देना तो उनके पास टाइम ही टाइम है, अपना फिजिकल प्रैक्टिस करनी है और टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है और कोई भी काम अब नहीं बचा हुआ उनके पास। ठीक है, और यहाँ पर जो खेल रहेगा वो टाइपिंग का रहेगा। जो टाइपिंग क्वालिफाई कर जाएंगे उनको कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट के अंदर बुलाया जाएगा। सभी को कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट यहाँ पर नहीं देने देंगे। जो टाइपिंग क्वालिफाई करेंगे उन्हीं को केवल कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट के लिए यहाँ पर बुलाया जाएगा। ठीक है, तो टाइपिंग की अच्छे से प्रैक्टिस करो, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और एक और एग्जांपल मैं आपको दे दूं, अगर आपके 80 मार्क्स हैं, ठीक, 30 WPM के आप टाइपिंग स्पीड लेकर आते हो तो आपके कितने मार्क्स मिलते हैं? आपको 10 मार्क्स मिलते हैं। आपके कितने बने? 90 बने। एक वो कैंडिडेट है जिसके कितने मार्क्स हैं? 75 मार्क्स, आपसे 5 नंबर पीछे है वो। ठीक है, टाइपिंग के अंदर वो 20 मार्क्स लेकर आ जाता है तो आपसे आगे निकल जाएगा। 95 मार्क्स उसके हो जाएंगे और 5 नंबर का गैप, ये सोच लो कि इस कंपटीशन के अंदर 5 नंबर का गैप डाल दिया तो कितने हज़ार कैंडिडेट्स के नीचे आप चले जाओगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और ये एक आई ओपनिंग वीडियो था क्योंकि मैं देख रहा हूँ टाइपिंग के अंदर इम्प्रूवमेंट बच्चों का नहीं हो पा रहा है, एक्यूरेसी पर वर्क वो नहीं कर रहे हैं, जो भी उनको बताया जा रहा है वैसे वो नहीं कर रहे हैं, खुद की मनमानी से अपनी टाइपिंग कर रहे हैं। ठीक है, तो जैसे जैसे आपको गाइड किया जा रहा है वैसे वैसे आप काम कर सकते हैं अगर आपको टाइपिंग स्पीड इंप्रूव करनी है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना है भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।